أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم معزز مری آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل کورل رینوز کو لائک کرنا آپ نے کرنا ہے سبسکرائب اور درود شریف آپ نے پڑھ لینا ہے درود شریف اللہ علیہ وسلم محمد وعلیٰ آل محمد اللہم صلی اللہ محمد وعلیٰ اگر آپ چاہتے ہیں اللہ آپ کو کامیاب کر دے دنیا میں بھی آپ کی کامیابی ہو جائے اللہ پاک آپ کو آخرت میں بھی کامیاب کر دے تو درود شریف کی آپ کا صدقہ کریں درود شریف کون سا ہے اللہم صلی اللہ محمد وعلیٰ آل محمد اللہم صلی اللہ محمد وعلیٰ آل محمد یہ والا درود شریف درود شریف پڑھنا سٹارٹ کریں انشاءاللہ آپ کی لائف اللہ کا چینج کر دے گا آپ کو ملے گی آخرت بھی کامیابی آپ کو ملے گا دل کا سکون اور آپ کو ملے گی اللہ تعالیٰ کا قرب نصیب ہوگا ٹھیک ہے بھائی اسی کا سٹارٹ کر دیں ہمارے سفر ہمارے پاس ایک گرین ایکو کا لوگو آپ نے زیڈ کا بٹن دبانا ہے اور اس کو آپ نے کرنا ہے زوم ہم اس کو کرتے ہیں زوم تو یہ ہم نے گرین ایکو کا لوگو بنانا ہے آپ نے دیکھنا ہے کہ اس نے کیسے بنایا ہے سیم سے اسی طرح آپ نے اس کو بنانا ہے چاہے آپ دیکھ کے بنائیں کاپی کریں پین ٹول سے بنائیں جیسے بنائیں بنا کے آپ سوشل میں اپلوڈ کریں پریکٹس کرتے جائیں اور اپلوڈ کرتے جائیں جتنی آپ محنت کرتے جائیں اتنی آپ کی اللہ پاک سے امید بڑھتی جائے گی جیسے جیسے آپ کی اللہ پاک سے امید بڑھتی جائے گی ویسے سے ویسے آپ کا امید نہیں بلکہ بلیو ہونا چاہیے آپ کا کہ اللہ پاک نے جو آپ کو توفیق دی ہے آپ کے دل میں یہ چیز ڈالی ہے اللہ نے آپ کو دینا ہی دینا ہے تو آپ نے ہمت نہیں ہارنی لگے رہنا ہے اللہ سے دعا کرتے رہنا ہے کام کرتے رہنا ہے انشاءاللہ اللہ پاک محنت جو ہے نا کبھی کسی کی ضائع نہیں جانے دیتے کہیں نہ کہیں سے وہ ریٹرن کرتا ضرور ہے ٹھیک ہو یا لیٹ سویر ہو جاتی ہے آتا ضرور ہے یہ اللہ پاک کا یقین ہونا چاہیے نہیں یقین اللہ پاک نے قرآن مجید میں جو اتارا ہے اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں آپ کے ہر سوال کا جواب اللہ پاک وہاں آپ کو دے گی ٹھیک ہو بھائی تو سٹارٹ کرتے ہیں ہم یہاں سے ہم لیتے ہیں الف ٹول الف ٹول کا کام ہے یہ سارا تو آپ نے یہاں سے اس کو ڈرا کرنا ہے کچھ اس طرح سے ماؤس کا دبانا ہے رائٹ بٹن کنٹرول بٹن کے ساتھ اس کو کرنا اس طرح سے ڈرا اور ڈرا کرنے کے لیے ہمارے پاس گول گول اس طرح سے آ جائے گی اس کو ہم نے یہاں سے ایڈجسٹ کر لینا ہے کچھ اس طرح سے اور اس کو ہم نے اندر کی طرف پورا پورا ایڈجسٹ کرنا ہے کچھ اس طرح سے تقریباً یہاں پر یہ ہمارا تقریباً ایڈجسٹ ہے تھوڑا سا آپ چاہیں تو اس کو چھوٹا کر لیں مشکل نہیں ہے تاکہ ایڈجسٹ میں آپ کی کمی پیشی جو ہے نا پوری ہو جائے دیکھیں بالکل فٹ آیا ہے کوئی کمی پیشی نہیں یہاں سے کرنے کے بعد آپ نے یہاں سے پکڑنا ڈبل کلک کر کے اسی کو باہر کی طرف آپ نے کرنا ہے اور ماؤس کا دوبارہ رائٹ بٹن آپ کی کاپی رپیٹ ہو جائے گی ٹھیک ہے جی کاپی رپیٹ ہو جائے گی اس طرح سے آپ کا ڈبل ہو جائے گا اب آپ نے کیا کرنا ہے اسی کے اندر کچھ کلر ولر نہیں دینا سب سے پہلے آپ نے جو اندر کی چیزیں ہیں وہ کمپلیٹ کر لی جیسے یہ اس نے یہ ہاکی سا بنایا ہوا ہے یہ آپ نے کمپلیٹ کر لیا یہاں سے آپ نے پکڑنا ہے سمپلی یہ چونچ سے اور پین ٹول کے ساتھ آپ نے اسی طرح سے ڈرا کرتے ہوئے آ جانا ہے فار ایگزامپل ہم یہاں پہ رکھتے ہیں اس کو کچھ اس طرح سے ہم کرتے ہیں ڈرا یہ چیز ہمارا لیول ہوا پھر ہم یہاں سے آتے ہیں یہ چونچ پر اور اس کو ہم یہاں سے رکھنے کے بعد اس طرح سے کچھ ہم اس کو کر لیں گے ڈرا یہ کچھ تقریباً یہاں پہ یہ تقریباً یہ دیکھیں ہوا یہاں پر پین انٹر کر دینا اوکے خلاص اس طرح سے آپ کو پین ٹول کا یوز کرنا آنا چاہیے پھر آپ نے یہاں سے پکڑنا اسی پوائنٹ سے اور اسی چونچ سے آپ نے یہاں سے پکڑ کر پہلے اس کی چونچ آپ نے کمپلیٹ بنا لینی اس طرح سے پھر آپ نے اسی طرح اس کو لے کر آ جانا اس چونچ پر یہاں سے ہم نے کلک کر کے اس طرح سے پھر آپ نے اس کو کرنا روٹیٹ یہ ڈرا یہ تقریباً ہو گیا آپ کا روٹیٹ ڈرا اور یہاں سے آپ نے اس کو دینا ہے تقریباً چھوڑ اور انٹر دبانا دیکھیں تھوڑی بہت کمی رہے گی مشکل نہیں ہے بالکل آپ آئے ہیں پرفیکٹ آئے ایسی بات بھی نہیں ہے لیکن 19-20 ہو تو کچھ مشکل نہیں ہے اس میں کچھ پرابلم نہیں ہے ٹھیک ہو جی تو یہ چیز اتنا کرنے کے بعد خلاص اب ہم نے یہاں سے پکڑنا ہے اس چونچ سے اور اس کی یہ چونچ بھی کمپلیٹ کرنی ہے اس چونچ تک اس طرح سے آپ نے اس کو کھینچ کر انٹر ہو گیا کمپلیٹ انٹر کریں خلاص اور پھر ہم اس چونچ سے پکڑیں گے یہاں تک جہاں سے اس چونچ سے ملانے کے بعد اسی طرح آپ نے ڈرا کرنا کھینچنا ہے اور یہ آپ کا اس طرح سے ہو جائے گا اتنا سا کام ہے یہاں سے اس چونچ سے پکڑیں اور اس کونے تک آ جائیں آپ
इस तरह से आप इसको करें ड्रा, ये देखें, इंटर करें खलास। फिर आप यहाँ से इस टूल से पकड़ें, करने के बाद यहाँ तक आए और इसको आप करें तकरीबन इस तरह से ड्रा और इंटर दबा लें। ये भी आपका कंप्लीट हो गया। फिर आप यहाँ से इस टूल से पकड़ें, उसके बाद फिर इस टूल से पकड़ें और इस तरह से आप करें इसको तकरीबन ड्रा, इंटर कर दें खलास। फिर आप यहाँ से इसको पकड़ें और यहाँ से इसको पकड़ने के बाद इस तरह से आपने इसको डबल कर लेना अच्छी इस तरह से। बस इतना सा काम था, यहाँ से छोड़ें करें इंटर, खलास हो गया। तो ये हमारा भाई लोगो बन चुका है। आपने करना यहाँ से पिक टू जेड दबाना है, आपने थोड़ा सा आप इसको वापस करना है। वापस करने के बाद इसको पिक टू लें और ये नीचे वाला सिलेक्ट किया आपने, इसको आप करें सैड में। ये हमने सैड में किया, इसको आपने सेलेक्ट करना ऊपर वाले को, या हमने किया सेलेक्ट ऊपर वाले को इस तरह से सेलेक्ट करने का। इसको आप थोड़ा कर लें ऊपर, ये चीज़ अब मैं आपको बताऊँ। ये देखें जैसे उसने ये किया है उसी तरह हमने भी करना। ये अंदर का यहाँ तक कटेंगे, ये वाला हिस्सा हम निकाल देंगे, ये वाला हिस्सा रहेगा और यहाँ से ये वाला हिस्सा हम निकाल देंगे और ये वाला इसी तरह हम कटिंग करेंगे, ठीक है जी। तो क्या करते हैं, सबसे पहले हम देते हैं कलर, कलर से ही हमारा कटिंग हो जाएगा, ये आपने ध्यान करना। स्मार्ट फिल टूल हमने ले लिया, इसमें दिया हमने कलर, उसके बाद हमने इसी तरह इसमें देना है, इसी तरह इसमें देना, इसी तरह आपने इस पूछे में भी कलर दे देना फुल फुल एंड फिल। ये कलर देने के बाद आपका हो गया खलास। अब आप यहाँ पे आ जाइए, यहाँ पे दें कलर, उसके बाद आपने क्या करना है, क्या करना है उसके बाद आपने यहाँ से भी देना है कलर कुछ इस तरह से। तो फिर यहाँ से भी इसको दे दें कलर, ये वाले छोटे इंचे कलर कुछ इस तरह से। ये आपका हो गया ड्रा। इतना करने के बाद आप फिर आ जाइए ऊपर, यहाँ से भी दें इसको कलर, उसके बाद आपका कलर हुआ कंप्लीट। यहाँ से मैं लेने की शेप, शेप लेने के बाद ये वाली चीज़ जरा आप यहाँ से खींचें, चेक करें खींच सकते हैं नहीं खींच सकते। यहाँ से लें पिक टू, यहाँ से लें आप स्मार्ट फिल टू, स्मार्ट फिल टू लेकर यहाँ से आप लें कलर, ये आपने कलर दिया। यहाँ से लें आप शेप, फिर आप यहाँ से इसको इसी तरह से यहाँ से खींचें और इसको पकड़कर यहाँ इतना, इस तरह से ये आपका कटिंग भी हो जाएगा और आपका ये इस तरह से गैप भी बन जाएगा। अगर नहीं कटिंग सही हो रहा तो छोड़े रहने दें, बाद में इसको कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, ठीक हो जी। इतना करने के बाद आप ये बीच का ऐसा निकालें, ये लाइन कट करें, इसको भी करें कट खलास। ये आपका हो गया कटिंग, ठीक हो जी। ये चीज़ अब आप इसको सिलेक्ट करें और शिफ्ट के साथ इसको भी सिलेक्ट करें, इनको आपने कर लेना आपस में वेल्ड, ये दोनों वेल्ड हो गए। इसके बाद ये हाकी सिलेक्ट करें शिफ्ट के साथ, यहाँ से मिडल पर सिलेक्ट करें, इसको भी करें वेल्ड और फिर इसको सिलेक्ट करें शिफ्ट के साथ, इसको भी सिलेक्ट करें, इसको भी करें वेल्ड, ये भी हो गया। फिर आप ये मिडल वाला सिलेक्ट करें, यहाँ वाला शिफ्ट के साथ ये पुशर सिलेक्ट करें और इसको भी करें आप वेल्ड, ये हुआ। फिर आप सिलेक्ट शिफ्ट के साथ इसको भी करें, इसको भी कर लें वेल्ड, ये आपका हाकी कम्प्लीट हो गया वेल्ड। ये देख सकते हैं अंडू करेंगे और यहाँ से वापस करेंगे। अब ये रह गया सिलेक्ट करें शिफ्ट कर दिए, ये भी करें सिलेक्ट और इसको भी आप कर दें वेल्ड कुछ इस तरह से। ये हिसाब का आप यहाँ से निकाल भी सकते हैं कुछ इस तरह से, निकाल दें ज़्यादा अच्छा है और ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो इसको हम निकाल देते हैं फिलहाल। उसने यहाँ से थोड़ा सा कटिंग किया, ये छोटा हिस्सा, तो हम पूरा निकाल देते हैं, ज़्यादा अच्छा लगता है। और इसको हम सिलेक्ट कर दें, कलर आपको सेम सेम देना, सेम सेम दे दें, आपको एक कलर देना एक दे दें, आपकी मर्जी है, तो वो आप पे डिपेंड करता है। तो हम कलर भी सेम ही कर लेते हैं फिलहाल, जैसे हमने लिया ये स्मार्ट फिल टूल, ये हम लेते हैं यहाँ से आई ड्रॉपर टूल लिया, तो उसने यहाँ से ग्रीन कलर दिया था, हम भी इसमें देते हैं ग्रीन, उसके बाद हम इसमें भी ग्रीन दे दिया और उसके बाद हम ये नीचे वाले में भी देते हैं ग्रीन, और उसके बाद उसने इसमें कुछ ज़्यादा गहरा दिया, स्पेस दबाए हैं। फिर हम इसको पिक करेंगे, पढ़ने के बाद हम ये वाला कलर फिर उठाएंगे तो इसमें दे देंगे ये वाला, ये चीज़, और इसमें हम दे देंगे ये वाला, ये चीज़, ठीक है भाई। तो कुछ इस तरह से ये इस तरह से हमारा हो गया लोगो रेडी।
तो ये ग्रीन लीक को हम यही ले सकते हैं। वो कैसे ले सकते हैं, इसको हमने सेलेक्ट करना, ट्रैक बिटमेक करना और हाई क्वालिटी में इसको कर लेना आपने ट्रैक। ओके करने के बाद आपने इसको करना यहाँ से ये हो जाएगा, यहाँ से आपने करना ओके। ओके करने के बाद ये आपकी हो जाएगी डबल, ये वाले को आपने सेलेक्ट करना एक को, आपने कर देना डिलीट और यहाँ से आपका पास ये आ जाएगा। इसको आपने सेलेक्ट करना है, यहाँ से आपने करना अनग्रुप। अनग्रुप करने के बाद आपको इसको करना सेलेक्ट, इसको आप करें डिलीट और इसको हम उठाएंगे। इसको हम उठाने के बाद हम दे देंगे, इसको आप उठाएँ, उठाने के बाद हम इसको दे देंगे सेम सेम इसके नीचे कुछ इस तरह से, ठीक हो भाई। आप इसको पूरे को सेलेक्ट करें, पूरे को सेलेक्ट करने के बाद आप करें कंट्रोल जी और इसको फिर आप रख दें कुछ इस तरह से। ये आ गया हमारा, ये वाला हमने वही ले लिया, बाकी लोगों हमने क्रिएट किया, ये भी आप लिख सकते थे लेकिन मैंने आपको बताया इस तरह से आप उसी लोगों में से भी कुछ चीज़ें उठा सकते हैं। अब एक और इको का लोगो हमारे पास ये जेड दबाएँ, इसको भी कह रहे हैं हम जूम इस तरह से, तो ये वाला भी आपने उसी तरह बनाना है। आप इसे एलिफ टूल से भी बना सकते हैं, आप इसको पेन टूल से भी बना सकते हैं, ठीक हो गया। आप इसको जिस तरह चाहें, जिस तरह आपका आइडिया है, दिमाग काम करता है, उसी तरह आपको बना सकते हैं। जैसे ये ओ है, आप टाइप करें ओ भी लिख सकते हैं, आप इसको अलिफ टूल से भी बना सकते हैं। जैसे ये सी है, इसको आप सी लिख सकते हैं, इसको आप अलिफ टूल से भी बना सकते हैं, इसको आप पेन टूल से भी बना सकते हैं। तो ये आप पर डिपेंड करता है आप क्या करते हैं, क्या कर सकते हैं, तो आपकी है उसी तरह से मर्जी। तो मैं क्या करता हूँ, मैं तो बनाऊँगा भाई पेन टूल से, यहाँ से मैं लूँगा, यहाँ से पकड़ूँगा इसको, इस चीज़ यहाँ से ये कोने तक इसको खींच कर कुछ कर लूँगा कुछ यहाँ तक, तो ये हो जाएगा बराबर। एंटर दबाऊँगा, एंटर दबाने का इसको यहाँ से पकड़ूँगा, कंट्रोल के साथ करूँगा इधर माउस को दबाऊँगा, राइट बटन ये हो जाएगी कॉपी। कॉपी करने के बाद इसी को मैं यहाँ से करूँगा पिक, यहाँ से मैं पकड़ा इसको, पकड़ने के बाद इसको मैं किया इस तरह से और इसको मैं कर लूँगा वेल्ड, वेल्ड करने के बाद इस तरह इसको मैं कर लूँगा यहाँ से मिडल, ठीक हो जी। तो मैं इतना ही रखूँगा, मुझे कुछ बड़ा करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक हो जी। इतना करने के बाद मैं फिर यहाँ से पकड़ूँगा, फिर मैंने यहाँ से लिया, लेने के बाद उस हिसाब से ये मैंने किया जा कुछ खिलाफ इस तरह से हमने कर लेना। ये चीज़ आपने समझनी, ठीक हो भाई। ये चीज़ ये तकरीबन यहाँ तक, ये कुछ इस तरह से ये तकरीबन बराबर आ गया यहाँ पे। आप छोड़ें, इंटर दबाएं, इंटर दबाने का इसी को मैं यहाँ से फिर पकड़ूँगा कंट्रोल के साथ और इसी को मैं ले आऊँगा इस साइड में, ये आ गया, इसी को मैं ले आऊँगा इस साइड में, ये आ गया। माउस को दबाएं राइट बटन, कॉपी शिफ्ट के साथ इसको मैं क्लिक करूँगा और करूँगा पैड और इसको मैं करूँगा एडजस्टमेंट थोड़ा सा, ये हमारा हो गया एडजस्ट। तो यहाँ से मैं लूँगा पेन टूल, पेन टूल लेने के बाद इसको हमने सेलेक्ट करना और इसको करने के बाद आपने इस तरह से बना लेना कुछ, फोन लाऊँगा एंटर और इसी तरह से इसको सेलेक्ट करें, फिर आप इसको करें इसका भी बना लें इस तरह से, फोन मार इस तरह से बन गया आपका फोन ला। ये चीज़ सेलेक्ट करें आप इसको और इसको आप करें थोड़ा बहुत एडजस्ट, एडजस्ट करने के लिए इसको सेलेक्ट करना आपने शिफ्ट के साथ ही, इसको कर वेल्ड कर लेना आपने और फिर आपने इसको यार शिफ्ट ये वाला ऐसा अलग है, शिफ्ट के साथ इसको इसके साथ मर्ज करें, वेल्ड करें और फिर आप इसको सेलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के बाद फिर आप इसके साथ तो ये हो गया, सेलेक्ट करें आप इसको, आप करें यहाँ से एडजस्टमेंट, यहाँ से इसकी होगी एडजस्टमेंट, ठीक। तो यहाँ से आपने लेना अलिफ टूल, यहाँ से आपने सिंपली यहाँ से पकड़ना तो कुछ इस तरह से आपको कर लेना ड्रा, ये आपने किया ड्रा, ओके। ड्रा करने के बाद यही मैं ये वाला मैं उठाऊँगा, इसकी भी यहाँ से करूँगा कापी, यहाँ पर मोस्ट दबाऊँगा राइट बटन और इसको मैं यहाँ से करूँगा छोटा, यहाँ तक छोटा करने के बाद इसी को मैं यहाँ से कर लूँगा फिर एडजस्ट। आप यहाँ से पकड़े तो ज़्यादा अच्छा है क्योंकि एज हो जाएगा इस तरह से कुछ, ठीक हो गया। यहाँ से फिर आप ले लें अलिफ टूल और यहाँ से आप और ड्रा कर लें इस तरह से, यहाँ से अगर
आएगा तो उसको कंप्लीट कर लें कुछ इस तरह से, थोड़ा सा हम इसको करेंगे बराबर यहाँ पर, इसकी कॉपी करेंगे अंदर की तरफ, ये हमारा वो ड्रा हो गया वही, और इसी योग में पकड़ूँगा यार शीट, और इसी योग को आपने पकड़ना यहाँ पर, और इसी योग का पकड़ें शिफ्ट के साथ बाहर से भी अंदर से भी, और इसको हम करें कंट्रोल जी ग्रुप, और इसको उठा के यहाँ पर लें, यहाँ पे उसको बाहर राइट बटन कॉपी मिडल करके यहाँ से आप खींचे तो आपका सीख हो जाएगा बराबर ये चीज़, ठीक हो गई। इतना करने के बाद फिर हम ये वाला दोबारा ये सी कर लेते हैं क्रिएट, वो नहीं हम लाते क्योंकि वो अभी हमने वेल्ड कर लिया, यहाँ से अपने पकड़ना है, ठीक हो गई, आधा आधा कर लेंगे हम, यहाँ से हम किया कुछ इस तरह से, फिर हम इसी को यहाँ से एडजस्ट कर लेते हैं कुछ ये चीज़ यहाँ पे, फिर आप यहाँ से पकड़े इसको आधे को और यहाँ पे आए इसको करें क्रिएट, यहाँ पे फिर आप इसको आधे को करें कुछ यहाँ पे ये चीज़ सेलेक्ट करें इसको और यहाँ पे करें और इसका इस तरह बना लें बोलना क्लास, इस तरह इसको करें और इसको करें और इसका भी इस तरह बना लें बोलना ये चीज़, इस तरह आपको बहुत कुछ मिलेगा सीखने को, तो ये हमारा हो गया। इतना करने के बाद आप सेलेक्ट करें फॉर एग्जाम्पल खाली, फिर हमें सी को सेलेक्ट करना, सेलेक्ट करें इसको, उसके बाद शिफ्ट के साथ इसको और इनको आप करें वेल्ड, फिर आप इसको करें सेलेक्ट और शिफ्ट के साथ करें इसको भी आप कर लें वेल्ड। इतना करने के बाद ये एक लाइन पकड़ी आप शिफ्ट के साथ, ये दूसरी लाइन पकड़ें इसको भी आप कर लें वेल्ड, क्योंकि ये अलग करा लें आप इसको पकड़ें तो शिफ्ट के साथ आप यहाँ पर एडजस्ट कर लें, माउस के द्वारा राइट बटन आपकी हो जाएगी कॉपी, कॉपी करने के बाद यहाँ से अपने लेना खाली रेक्टेंगल टूल, इसी के साथ हमें एज करके इस तरह से ड्रा, ये आपको ड्रा होने के बाद इसको आपने इस तरह से राउंड कर देना शेप टूल है यहाँ से, और इसको आप यहाँ से इस तरह से खींच दें तो ये आपका हो जाएगा राउंड, ठीक हो जी। इसको आप थोड़ा सा खींचे तो इधर किधर ले लें, कोई मुश्किल नहीं, कुछ इस तरह से ये हो गया कम्प्लीट। अब हमने इसको अपना सेलेक्ट करना शिफ्ट के साथ, इसको भी करना और इसको अपना करना वेल्ड, तो ये कुछ इस तरह से आपका वेल्ड हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल इसको आप बिल्कुल एज कर लें यहाँ से शिफ्ट के साथ, इसको भी सिलेक्ट करें फिर आप इसको करें वेल्ड, तो ये इसका इस तरह से आपका हो जाएगा वेल्ड। जेड करूँगा माइनस करूँगा कुछ इस तरह से, ओके क्लास ये नीचे का जो निकालूँगा इको इस तरह से, और इसमें हम बस देते हैं कलर, आपने लेना स्मार्ट वी टू, स्मार्ट वी टू देने कलर, इसमें भी कुछ इस तरह से, ठीक हो ये चीज़, ये आपका इको रेडी, इसको सेलेक्ट करें आप कर दें डिलीट, इसको पूरे को सेलेक्ट करें यहाँ से आउटर में कर दें इसकी नॉन, और इसको पूरे खींचे आप शिफ्ट के साथ कर लें बड़ा, और इसको आप यहाँ से सेम से रखें, अब इसमें सेलेक्ट करें और इसको थोड़ा सा अंदर की तरफ ले लें, यहाँ लेने के बाद इसको आप चाहें तो वेल्ड कर लें सिलेक्ट शिफ्ट के साथ, ये भी सिलेक्ट और वेल्ड बिल्कुल वेल्ड हो गया, इसको भी आप सिलेक्ट करें दोनों तरफ बड़ा करें इस तरह से शिफ्ट के साथ, इसको करें सिलेक्ट वेल्ड करें और फिर इसको भी करें सेलेक्ट शिफ्ट के साथ, इसको भी करें और इसको करें वेल्ड, ये भी वेल्ड हो गया, ठीक हो भाई। जेड करो माइनस करो कुछ इस तरह, और एक बार करो माइनस, ये ठीक, और फिर टूल लेना सेलेक्ट और इसको आपने पूरे को सेलेक्ट करना यहाँ से कंट्रोल करना जी ग्रुप, ठीक हो भाई, ये आपका ग्रुप हो गया यहाँ पे आ गया, इसको आपने इससे बड़ा कर लें कुछ इस तरह, आप इसको चाहें तो ग्रीन कलर दे दें, कोई से भी कलर आप देना चाहें दे दें, कोई मुश्किल नहीं आपकी मर्जी, तो लोगों जो मेन चीज़ थी वो हमारा बन गया इस तरह से इको का दोनों लोग एक जी और एक जी, ठीक हो जी कुछ इस तरह से। तो वीडियो मेरी अच्छी लगे चैनल को हमने लाइक करना सब्सक्राइब करना, दूसरी का हमें पढ़ना कभी नहीं भूलना, अल्लाह मसल्ली अला मुहम्मद वआला आली मुहम्मद, अल्लाह मसल्ली अला मुहम्मद वआला आली मुहम्मद।
अगर आ जाते हैं अल्लाह पाक आपको कामयाब कर दे, इस दुनिया में भी आपकी कामयाबी हो जाए, आखिरत में भी। दुरूद शरीफ कर कसरत के साथ पीट किया करें। अगर आप यूट्यूब पे किसी भी सोशल पे काम कर रहे हैं, दिल के साथ करें, नीयत के साथ करें, ताकि कोई भी आदमी आपकी वीडियो देख के कम अज़ कम उसमें उससे कुछ ना कुछ मिलने को सीखने को मिल जाए, आपकी बात कोई अच्छी लग जाए, आपका काम कोई अच्छा लग जाए, कुछ ना कुछ उसको नॉलेज में इजाफा होना चाहिए। इस नीयत से आप काम करते जाएँ, इंशाल्लाह आपका किया हुआ काम आपको वापस उसका अजर ज़रूर मिलेगा, ज़रूर मिलेगा, ज़रूर मिलेगा। इसका आपका अल्लाह पे यकीन होना चाहिए। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, और दुरूद शरीफ आपने फिर पढ़ लेना। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अल्लाह हाफिज़।